नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त अशोक कुमार। और आज जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास है एक जियोनी फ़ोन का अडेप्टर जो कि वर्किंग कंडीशन में नहीं है। ट्रेवल चार्जर है ये। तो आज हम इसी की रिपेयरिंग करेंगे। तो चलिए चलते हैं इसकी रिपेयरिंग करने। इसके लिए हम फटाफट ओपन कर लेते हैं। एक्चुअली क्या है, शायद पहले भी रिपेयर हो चुका है, जिसकी वजह से इसमें टेप लगा करके इसको यहाँ पे फिक्स किया हुआ है। इसके हम कार्ड को बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों, अगर आपको इलेक्ट्रॉनिक्स का अच्छा नॉलेज है तभी ये चीज़ें आप अपने घर पे कीजिए, नहीं तो ये चीज़ मत कीजिए, क्योंकि इसमें एसी वोल्टेज जो कि काफ़ी ख़तरनाक वोल्टेज होती है वो आपको प्रॉब्लम कर सकती है। तो देखिए, हमने यहाँ पे इसको निकाल लिया है। तो सबसे पहले हम इसका फिज़िकल वेरिफिकेशन कर लेते हैं कि इसमें कोई पार्ट्स जो है कहीं कोई डीसोल्डर तो नहीं हो रखा है, और इसमें ऐसा कोई पार्ट्स दिख भी नहीं रहा है जो कि हमारा डैमेज हो गया हो। तो अब इसकी टेस्टिंग हम कर लेते हैं मल्टीमीटर से। मल्टीमीटर को हम बेल मोड पे सेलेक्ट कर लेंगे। ये जो हमारा जो रेक्टिफायर है इसको चेक करते हैं। एक तरफ से कर रहे हैं, रीडिंग आ रहा है। दूसरी तरफ से करते हैं, रीडिंग नहीं आ रहा है। एक तरफ से करते हैं, रीडिंग नहीं आ रहा है। दूसरी तरफ से करते हैं, प्रोब चेंज करके रीडिंग आ रहा है। इसका मतलब इसका रेक्टिफायर सही है। और यहाँ से जाने के बाद इसकी पावर जो है वो हमारा ये एक कंपोनेंट्स है सीरीज में लगा हुआ, इसमें जा रहा है। तो इसको चेक कर लेते हैं। देखिए, इसका मतलब ये हमारा एक फ्यूज टाइप का है जो कि ओके है। दूसरी हमारा एक कॉइल है, इसको चेक कर लेते हैं। ये भी ओके है, ये ओके है। ये कंपोनेंट भी ओके है हमारा। उसके बाद एक हमारा यहाँ पे एक ट्रांजिस्टर होता है, इसको हम चेक करते हैं कहीं ये तो ख़राब नहीं हो गया। रीडिंग दे रहा है, रीडिंग दे रहा है। इसका मतलब ये भी सही है। अगर इन तीनों में से अगर रीडिंग नहीं देता होता और सभी में बीप आता तो इसका मतलब ही शॉर्ट हो गया है। उसके बाद हमारा एक ही डायोड आता है बीच में, इसको हम टेस्ट कर लेते हैं। रीडिंग दे रहा है, टॉप चेंज करके करते हैं। रीडिंग नहीं दे रहा, इसका मतलब ये भी सही है। उसके बाद यहाँ पे एक फीडबैक हमारा डायोड होता है, देख लेते हैं इसको। ये भी हमारा ओके है। उसके बाद एक हमारी एसएम चिप है जो स्विच मोड इनेबल करती है, इसको चेक कर लेते हैं कहीं ये तो शॉर्ट नहीं है, ख़राब नहीं है। रीडिंग दे रही है, तो मेरे ख्याल से ये भी शॉर्ट नहीं है, ओके लग रही है मेरे को ये। क्योंकि अगर 3 से 4 पिन में अगर ये बीप करती तो शॉर्ट हो गई होती। उसके बाद हम ये हमारा आउटपुट पे एक डायोड लगता है, इसको चेक कर लेते हैं। प्रॉप चेंज कर देते हैं। ओके है ये। तो अभी हमारे जो मेन कंपोनेंट रह गया वो दोनों ये कैपेसिटर रह गए, इनको चेक कर लेते हैं एक बार। ये भी ओके हैं, एक कैपेसिटर ये है। ये भी ओके लग रहा है, ये भी शॉर्ट नहीं है। उसके बाद देखिए हमारा कोयल है, इसको चेक कर लेते हैं बीच में। ये भी हमारी ओके है, वर्किंग ओके कर रही है। तो ऐसा तो इसमें कुछ दिख नहीं रहा है कुछ प्रॉब्लमेटिक।
क्या हो सकता है। दोस्तों देखो, मैंने इसमें एक चीज़ दिखी है। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, इसकी जो ये पिंस हैं, ये इनके बीच में हल्का हल्का गैप हो रहा है, कुछ टूट सी गई, मतलब इसकी डिसोल्डरिंग हो गया है लग रहा है। तो हम वन बाय वन क्या करते हैं, एक दो तीन चारों इसकी जो लेग हैं, इनको दोबारा से रीसोल्डर कर लेते हैं। और इधर का देखिए, इधर का बिल्कुल एकदम सही है, इधर का कोई डिसोल्डरिंग का आपको नहीं दिख रहा है। तो हम इसको एक बार सोल्डरिंग आयरन से सोल्डर कर लेते हैं। तो दोस्तों आपने देखा कि यहाँ पर हमने इसके जो एसएम चिप है इसमें सोल्डरिंग कर दी है अच्छे तरीके से। ये देखिए कर दी है। और अब हम इसको यहाँ पे एसी इनपुट दे देंगे और यहाँ से हम यूएसबी केबल लगा करके इसको चेक कर लेंगे। तो फटाफट इसमें हम एसी को इनपुट दे देते हैं। यहाँ पे हमने दो एसी की यहाँ पे वायर लगा दी हैं और मैं एक डेटा केबल ले लेता हूँ जो कि चार्जिंग के लिए यूज़ होती है। टेस्टिंग के लिए मेरे पास एक ही पावर बैंक का चार्जिंग बोर्ड है। इसमें मैं इसकी केबल लगा देता हूँ। तो दोस्तों आप देख रहे हैं यहाँ पर इसमें ये केबल, ये पावर आ चुकी है और ये बोर्ड सक्सेसफुली वर्क कर रहा है। इसका मतलब हमारा जो ये एडेप्टर है ये ओके हो चुका है। तो दोस्तों आपने यहाँ पे देखा, हमने ये एक चार्जर भी सही किया है जो कि अब वर्क प्रॉपरली कर रहा है। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, इसी तरह की वीडियो जाके मैं डालता रहूँगा और आगे। एंड मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर और सब्सक्राइब भी कीजिए। थैंक यू।